Welcome to my dear student. Previous video रे optics or all 2 and 3 mark question और answer solution आमे करिचे। आज CHSE 2023 पाई की जो dual nature of the light रू आमे 2 and 3 mark question और solution करिवा जो गुला होची very important for your final examination 2023। Question number 52 रे होची derivation of the De-booglie wavelength। तो De-booglie wavelength रो derivation केमिति करिवा। तो फर्स्ट लिखिबा एमती कंसीडर फोटोन एज एन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ऑफ फ्रीक्वेंसी न्यू फ्रॉम प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी आमे कोन जानिचु एनर्जी E इक्वल्स टू h न्यू कंसीडरिंग फोटोन एज ए पार्टिकल ऑफ मास m आइंस्टाइन मास एनर्जी रिलेशनशिप कोन हेजिबो E इक्वल्स टू mc स्क्वायर। तो दीटा जिंस आमे एठु लिखि परिबा जे फ्रॉम प्लैंक्स लॉ E इक्वल्स टू h न्यू एंड फ्रॉम आइंस्टाइन मास एनर्जी रिलेशन इक्वल्स टू mc स्क्वायर। कथा क्लियर हेछि। देन आमे कोन करिवा जे एई दुटा को इक्वेट करिवा इक्वेशन 1 एवं इक्वेशन 2 h न्यू इक्वल्स टू कोन हेजिबो mc हेजिबो mc स्क्वायर। एबे न्यू माने कोन न्यू इक्वल्स टू c बाय लैम्डा वी नो। एबे एडी पुट करिवा h c बाय लैम्डा न्यू जगह c बाय लैम्डा इक्वल्स टू mc स्क्वायर। सो लैम्डा इज इक्वल्स टू एटा हेजिबो h बाय mc because it is cc कटि जिवो। ओके तो लैम्डा इक्वल्स टू देन आमे कोन लिखिबा h by p mc माने होची कोन मास एंड वेलोसिटी। सो mv mc और mv v होची v जदि आमे कहबा जे कोनसी मीडियम भितर वेलोसिटी एटी c होची तमर वेलोसिटी ऑफ द लाइट। सो मोमेंटम ऑफ द फोटोन जेहेतु फोटोन और गोटे स्पीड होची अप्रोक्सीमेटली इक्वल्स टू द वेलोसिटी ऑफ द लाइट। सो p हे जो मोमेंटम ऑफ द फोटोन। सो h इक्वल्स टू a लैम्डा इक्वल्स टू h by p दिस इज द De-booglie wavelength। ठीक अछि। सो De-booglie wavelength जदि डेरिवेशन तुमको पचारिबो खाली दुटा जिंस लिखिबो जे प्लैंक्स कांस्टेंट आ होची मास एनर्जी रिलेशनशिप ताको इक्वेट कर देले हमको लैम्डा इक्वल्स टू h by p एतिकी मिलिबो। नेक्स्ट क्वेश्चन जिबा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहिजे व्हाट इज मैटर वेव डुअलिटी। कौन लिखिबा देखो द फेनोमेनन like interference, diffraction and polarization etc can be explained only on the basis of the wave nature of the light। ताले इंटरफेरेंस डिफ्रैक्शन पोलराइजेशन ए सब जाको आमे एक्सप्लेन करि परिबा ड्यू टू द वेव नेचर देगी। ऑन द अदर हैंड द फेनोमेनन लाइक फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कॉम्पटन इफेक्ट कैन बी एक्सप्लेन्ड only in term of the quantum theory of the light that is particle nature। ताले गोटी होची particle nature आ गोटी होची wave nature देकी हमें डिस्कस करि परजु किछि फेनोमेनन को। तो this shows that light radiation has dual nature। It sometimes behaves like a wave and sometimes as a particle and this is the wave particle duality। then आ गोटे लाइन तमे एमती लिखि दी परिबो जे this is wave particle duality। क्लियर है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन जिबा। नेक्स्ट क्वेश्चन होची क्वेश्चन नंबर 54 कहि जे थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी एंड वर्क फंक्शन। ताहले थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कोन मने करो एटा होची गोटे फोटो सेंसिटिव मटेरियल। ताले फोटो सेंसिटिव मटेरियल ऊपर लाइट आसी की पड़िला ताहले मिनिमम गोटे एनर्जी या को देले जाई कि कोन हबो ना इलेक्ट्रॉन बाहरिबो। तो मिनिमम जेति की एनर्जी रिक्वायरमेंट टू इजेक्टेड आउट एन इलेक्ट्रॉन इज कॉल्ड द वर्क फंक्शन ऑफ दैट मैटर। एबे एई मिनिमम गोटे फ्रीक्वेंसी लाइट पड़िले जाई कि हमर इलेक्ट्रॉन कोन हबो इजेक्टेड आउट हबो। तो मिनिमम जेति की फ्रीक्वेंसी लाइट पड़िले कोन हबो ना इलेक्ट्रॉन इजेक्टेड आउट हबो सेति की फ्रीक्वेंसी को कहा जाय थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। सो दिस इज द आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्टर एटा होची डायग्राम। लिखिबा कोन हमको डेफिनेशन पचरजी ताले थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी को लिखिबा एमती द मिनिमम वैल्यू ऑफ द फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन बिलो व्हिच द फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन स्टॉप्स इज कॉल्ड थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। वर्क फंक्शन लिखिबा कोन द मिनिमम अमाउंट ऑफ द एनर्जी रिक्वायर्ड बाय एन इलेक्ट्रॉन टू जस्ट एस्केप फ्रॉम द मेटल सरफेस इज कॉल्ड द वर्क फंक्शन ऑफ द मेटल। ओके तो भलसे याकू कॉपी रे लिखिनियो एवं भलसे याकू प्रैक्टिस करके जीवो भलसे याकू पढ़ी के जीवो। नेक्स्ट क्वेश्चन जिबा। नेक्स्ट क्वेश्चन होची क्वेश्चन नंबर 55 और आंसर देखो सो दैट प्लैंक्स कांस्टेंट डायमेंशनली इक्वल टू द एंगुलर मोमेंटम। ताले प्लैंक्स कांस्टेंट एवं एंगुलर मोमेंटम एई दि जनकर
कौन हम डायमेंशनटा हूँ इक्वाल देखा पड़ो केमती देखा प्लैंक्स कन्स्टांट एच तो ई इक्वाल्स टू एच न्यू आम जाचु ताहले एच इक्वाल्स टू कौन हो एच इक्वाल्स टू हो ई बाय न्यू क्लियर हो ताहले एच रो डायमेंशन ये कौन हो ई डायमेंशन बाय न्यू रो डायमेंशन ताहले इट इज इक्वाल्स टू एम एल स्क्वायर टी टू दी पावर माइनस टू ई माने कौन एनर्जी एनर्जी माने कौन फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट वर्क माने एनर्जी वर्क डायमेंशन माने होची एनर्जी डायमेंशन सो एम एल स्क्वायर टी टू दी पावर माइनस टू आउ फ्रीक्वेंसी माने 1 बाय टाइम सो इट इज द टाइम इनवर्स ताहले एटा हमें कौन लिखि परिबा जे टी टू दी पावर माइनस 1 टी टू दी पावर माइनस 1 कटि गले ऊपर रहबो टी टू दी पावर माइनस 1 ताहले एम एल स्क्वायर टी टू दी पावर माइनस 1 इज द डायमेंशन ऑफ द प्लैंक्स कांस्टेंट अगेन हमें कौन जानिचु ना एंगुलर मोमेंटम एल इक्वल्स टू एम वी आर तो एल इक्वल्स टू एम वी आर एल डायमेंशन माने एम वी आर डायमेंशन ताहले एम होची कैपिटल एम मास वी होची एल टी टू दी पावर माइनस 1 और आर होची लेंथ अर्थात एल ताहले एम एल स्क्वायर टू दी पावर माइनस 1 ताहले कौन मिलिला हमको सो ये भी एम एल स्क्वायर टू दी पावर माइनस 1 एंगुलर मोमेंटम प्लैंक्स कांस्टेंट भी एम एल स्क्वायर टू दी पावर माइनस 1 हेंस आमे लिखिबा प्लैंक्स कांस्टेंट डायमेंशनली इक्वल टू दी एंगुलर मोमेंटम ओके सो जस्ट एतिकी क्वेश्चन थिला तमोर 2 एवं 3 मार्कर जो सजेशन सेट रे ता छड़ा भी आउरी किछि क्वेश्चन तमे टेस्ट पेपर रू तमे भल से प्रैक्टिस कर नबो सो नेक्स्ट वीडियो रे आमे डिस्कशन करिबा नेक्स्ट এই ইউনিটটা হচ্ছে ইউনিট 7 সো নেক্সট ভিডিওরে আমি ইউনিট 8 অর অল 2 এন্ড 3 মার্ক क्वेश्चन और থিওরি क्वेश्चन আমি নেকি ডিসকাশন করিবা মেবি সেটা হইতিবো এটম এবং নিউক্লিয়াই এবং আউ গোটিয়ে ভিডিও দেবি जोटा হচ্ছে সেমিকন্ডাক্টর সো আউ দুইটা ভিডিও ভিতরে দুইটা কি তিনটা ভিডিও ভিতরে মু কমপ্লিট হবো এবং রেগুলারলি ভিডিওটা পোস্ট হবো আউ প্লিজ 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 তুমি ভিডিওটাকে লাইক করিবো এবং শেয়ার উইথ योर फ्रेंड्स सो आज एतिकी हैव ए गुड डे टेक केयर बाय बाय।